नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पवन कुमार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेडिसिन ज्ञान पर। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं इस वीडियो में टोरेक्स कफ सिरप के बारे में पूरी जानकारी। तो दोस्तों, पूरी जानकारी लेने के लिए मेरे इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो में आप देख रहे हैं टोरेक्स कफ सिरप, जो कि 100 ml की एक इस प्रकार की बोतल है, जो कि इसकी MRP 118 रुपया है और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों, आप बात करेंगे इसकी कंपोजिशन के बारे में। तो देखिए, इसका कंपोजिशन डाइफन हाइड्रोक्लोरोमीन, हाइड्रोक्लोराइड, टर्मिन हाइड्रेट, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट इसमें मिला हुआ है। और अब बात करेंगे इसका उपयोग किन किन स्थितियों में किया जाता है। तो अगर दोस्तों आप खांसी से परेशान हो और बहुत टाइम से आपको खांसी है और आप बहुत सारे खांसी का सिरप उपयोग कर चुके हो, जिसके बावजूद भी आपको कोई सुधार नहीं दिखने को मिल रही हो, तो दोस्तों ये टोरेक्स कफ सिरप इतना अच्छा सिरप है, जो कि अगर आपको एलर्जी वाला खांसी हो और रात को खांसी आता है और आपको सीने में जमा हुआ कफ बाहर नहीं निकल रहा है, या फिर आपको बलगम वाला खांसी हो या सूखा खांसी हो, तो इन सभी स्थितियों में इस टोरेक्स कफ सिरप का उपयोग करने से आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और अगर दोस्तों इसकी डोज की अगर बात करें तो इसका अगर आपकी उम्र 15 वर्ष से अधिक हो तो आप इसको 10 ml सुबह शाम ले सकते हैं। और अगर आपका खांसी बहुत ज़्यादा हो तो आप इसको 10 ml करके आप 3 टाइम भी ले सकते हैं। और अगर आपकी उम्र 15 वर्ष से कम हो तो आप इसका उपयोग 5 ml करके दिन में 2 बार कर सकते हैं। और याद रखें कि आपको खाना खाने के बाद ही आपको लेना है, क्योंकि आपको इस सिरप को लेने के बाद आपको पानी नहीं पीना है। तो इस तरह से दोस्तों इसका उपयोग करने से आपको अगर किसी भी तरह से खांसी हो तो इसका रिजल्ट आपको तुरंत देखने को मिल जाएगा। तो अब दोस्तों चलिए जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। अगर आप इसका उपयोग अधिक मात्रा में लेंगे तो आपको उल्टी, पेट में दर्द और पेट में जलन और आपको घबराहट भी हो सकता है। तो इसलिए आप इसका इस्तेमाल उम्र के अनुसार से ही करें। धन्यवाद।